तो दोस्तों आप में से काफी लोगों को व्हाट्सएप पे ये प्रॉब्लम आ रही होगी। जब भी आप व्हाट्सएप चैट से किसी को कोई डायरेक्टली पिक्चर सेंड करते हो, तो जैसे मैं यहाँ पे किसी को चैट खोल लेता हूँ और यहाँ पे कैमरे पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं किसी भी पिक्चर को यहाँ पे क्लिक करता हूँ, तो आप देखोगे कि आपको यहाँ पे एक शटर साउंड जो है यहाँ पे आपको सुनाई देगा। और अगर मैं यहाँ पे अपने मोबाइल की सारी वॉल्यूम को यहाँ पे बंद भी कर देता हूँ, यानी कि मैं अपने मोबाइल को यहाँ पे कंप्लीटली साइलेंट कर देता हूँ और यहाँ पे मैं किसी भी पिक्चर को यहाँ पे क्लिक करता हूँ, तो आप देखोगे फिर भी हमें ये जो है शटर साउंड सुनाई देगी। और अगर आप यहाँ पे व्हाट्सएप के सेटिंग में जाते हो और चैट्स में जाते हो और यहाँ पे आप सर्च करते हो शटर साउंड, तो आपको यहाँ पे किसी भी तरह का कोई भी ऑप्शन ऐसा नहीं मिलेगा जिससे आप इस साउंड को बंद कर सके। और दोस्तों जब ये साउंड आता है काफी इरिटेटिंग लगता है, तो किस तरह से आप इस शटर साउंड को क्लोज कर सकते हो, चलिए मैं आपको बताता हूँ। सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे किसी भी चैट पे जाना है, यहाँ पे आपको पिक्चर के लिए कैमरा आइकन पे क्लिक करना है, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फिल्टर का। सिंपल आपने इस पे क्लिक करना है और फिल्टर के बाद ऊपर में आप देखोगे कि आप 3 ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें आपको एक ऑप्शन ये बल्ब की तरह दिखाई देगा, तो इस आइकन पे आपने क्लिक करना। तो इन 2 सेटिंग को करने के बाद जब भी आप यहाँ पे किसी भी पिक्चर पे क्लिक करोगे, तो आप देखोगे इस बार जो है आपकी शटर साउंड नहीं आएगी। अगर आप इसी चैट में एक से ज्यादा पिक्चर को सेंड करो, तो जब भी आप हर बार यहाँ पे पिक्चर को क्लिक करोगे, आप देखोगे तो इसमें आपकी शटर साउंड नहीं आएगी और ये प्रॉब्लम जो आपकी इजी सोल्व हो जाएगी। लेकिन जब आप इस चैट को क्लोज करके दोबारा से इस पे पिक्चर को सेंड करोगे, तो दोबारा से आपको इन स्टेप को फॉलो करना है। आपको इस फिल्टर आइकन पे क्लिक करना है, फिर आपको इसको ऊपर में इस आइकन पे क्लिक करना है और देन आपको ये पिक्चर लेनी है। तो इससे जो है आपकी शटर साउंड की प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को जो सब्सक्राइब करें और इससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आते नीचे में कमेंट भी कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट कैसे यूट्यूब वीडियो में। टिल देन थैंक यू, टेक केयर, बाय बाय।